अगर आपको गैस की समस्या है, फ्लैचुलेंस है, पेट के ऊपर वाले हिस्से में गैस बनती है जिसकी वजह से आपको हिचकी आती है, डकार आते हैं, बर्प्स आते हैं और ऐसा लगता है खाना छाती में ही पड़ा हुआ है और एक अनईजीनेस, डिस्कम्फर्ट, पेन सा फील होता है या एक हैवीनेस है पेट में जो पूरा दिन बना रहता है और गैस की वजह से पेट में ब्लोटिंग होती है, पेट फूला-फूला रहता है, भूख नहीं लगती है, जी मचलाता है, घबराहट होती है, पेट अच्छे से साफ नहीं होता, पाचन संबंधी मतलब जितनी भी समस्याएं हैं उन सब के ऊपर काम करती है हमारी गैस्ट्रिक क्योर। गैस्ट्रिक क्योर ये ड्रॉप्स फॉर्म में है। आपने कुछ नहीं करना, सिर्फ आधे कप पानी में 15 बूंदे सुबह और 15 बूंदे शाम को लेनी है।